क्या स्क्वाट करते वक्त क्लिक की आवाज आती है, मतलब आपके नी से खट से ऐसी आवाज आती है? तो देखिए, इसमें डरने वाली कोई बात नहीं। जो क्लिकिंग की आवाज होती है स्क्वाट करते वक्त जब सीटिंग हम लोग देते हैं, तो ये एकदम परफेक्टली नॉर्मल है। ये आपके जो साइनोवियल फ्लूइड होता है उसमें गैस बनी रहती है, उसकी वजह से आता है। या तो जो हमारे टेंडेंस होते हैं वो स्लाइड करते हैं बोन्स के ऊपर। लेकिन अगर आपको ये पेन के मतलब क्लिकिंग के वक्त पेन आ रहा है, या तो ऐसा कोई साउंड आ रहा है जो आपने पहले नहीं सुना है, या तो स्वेलिंग वगैरह आ रही है, तो ये फिर टेंशन की बात है। तो इससे बचने के लिए आपको अच्छे से वार्म अप करना है स्क्वाट करने से पहले, और आपको अपने क्वाड और हैमस्ट्रिंग की स्ट्रेंथ को इंक्रीज करनी है। हेल्दी नी अलाइनमेंट में फोकस करना है, नी केविंग से बचना है। और इसके अलावा अगर फिर भी पेन रहे तो आपको किसी फिजिशियन से कंसल्ट करना है। थैंक यू सो मच और भी ऐसी पावर लिफ्टिंग टिप्स के लिए।